किस लिए खाते हैं? वो ताकत के लिए होती है जी ताकत के लिए जिंक्सिंग उसका बीपी का भी नाम नहीं रखा है लेकिन वो होती है You remember जड़ होती है जड़ मुख्तलिफ किस्म की यहाँ पे जड़ अच्छा You remember the dragon one? पीली भी होती है पीली You remember the Hobbit king? पीली भी होती है लाल भी होती है सफेद भी है वो खाते हैं उसका नाम आपके पास क्या है ले रखेंगे 2-3 किस्म की जड़ है ना अच्छा सफेद का नाम क्या है सफेद जड़ सोचो ना उसका अच्छा वो जिगरी गर्मी के लिए अच्छी होती है ताकत के लिए अच्छी होती है थोड़ी पीने में दुश्वारी होती है उसमें अच्छा और जो पीली और लाल है दूसरी जो है वो होती है यरकान के लिए अच्छा पीली वाली नहीं दूसरी कौड़ी होती है बिल्कुल कड़वी सी लाल वाली हाँ वो कड़वी बहुत ज़्यादा होती है उनको पता लग वाली भी उसको दिया होती है गुर्दे के लिए जख्म के लिए भी अच्छी होती है और जिस जगह पे रख दो ना वो जगह पीली हो जाती है थोड़ा सा